अमृत बाबू, अच्छा ये तो बताओ, अब तो तुम दिल्ली जाने वाले हो, फिर कब वापस आओगे? पता नहीं घोष बाबू, अब तो शायद दिल्ली ही घर बन जाएगा। घोष बाबू, एक सवाल पूछूं? क्या आपको जीवन में कभी कोई पसंद नहीं आई? पसंद? कौन सी पसंद की बात करते हो? अब तो वो जमाना ही चला गया है। अरे घोष बाबू, कहाँ, अब तो लोग 60 वर्ष में भी विवाह करते हैं। अभी तो आप 55-50 साल के ही हैं। अच्छा ये बताइए ना, कभी जीवन में कोई पसंद आई? हाँ, एक लड़की पसंद थी। बड़ी बड़ी उसकी आंखें थीं और बहुत ही नकचढ़ी थी। जब कभी उसे देखने जाता, मुंह बना के चली जाती थी। समय बीतता गया, लेकिन एक दिन वो मुझे भी पसंद करने लगी। फिर क्या था, हम दोनों ने निश्चय किया घर से भाग के विवाह करेंगे, लेकिन घर वाले राजी ना हुए। उसके पिता ने कहा, अगर तुमने विवाह किया तो सबसे पहले मैं तुम्हें मार दूंगा। फिर क्या था, लड़की कहीं और विवाह कर ली और मैं ऐसे ही रह गया। और अब का ज़माना क्या है? ज़माना बदल चुका है। आज हम 21वीं सेंचुरी में आ चुके हैं, लेकिन अब भी वही हालात हैं। अरे, जब लड़की नहीं राजी है तो क्यों करते हो विवाह? जिसको पसंद करते हो उसी से कर दो। क्या फ़ायदा कि वो कहीं और भाग जाए या कल को कोई कांड हो जाए। हाँ घोष बाबू, सही कहते हैं, लेकिन ज़रूरी तो नहीं पसंद अच्छी ही हो। हाँ सही कह रहे हो, पसंद अच्छी ही हो, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, समय बदल चुका है और अपराध सबसे ज़्यादा बढ़ रहे हैं। उसके लिए तो यही चाहिए ना कि अपराध कम किया जाए और जहाँ लड़का लड़की राजी वहाँ उनका विवाह कर दिया जाए। कौन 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 सी कास्ट का है ये मायने नहीं रखता। हाँ, पढ़ा लिखा हो, अपने पैरों पे हो, और क्या चाहिए। लेकिन आजकल तो हादसों को देखकर ही डर लगता है। हाँ, पहले का ज़माना बहुत खूबसूरत था। हाँ, वो ज़माना कुछ और ही था, खुशी का था। और अब का ज़माना लगता ही नहीं है कि क्या बदला है और क्या नहीं बदला है। नमस्कार, मैं हूँ रीमा जायसवाल, हसीन सपने, पार्ट 2।